हेलो एवरीवन। सो नेक्स्ट जो पार्सल था मेरा मीशो से, यार इतनी पूरी बोरियाँ खाली हो गई है पार्सल अनबॉक्स करते करते। सो अगर आपने पहली वाली वीडियोस नहीं देखी है तो डेफिनेटली एक बार चेकआउट कर दीजिएगा। एंड जो इसमें फ़र्स्ट पार्सल मेरा निकला है 514 रुपये की ब्यूटीफुल सी कॉटन की साड़ी। एंड बहुत ही सुंदर इसकी क्वालिटी है। ट्रायो वीडियो मैं नेक्स्ट पार्ट में दिखाऊंगी। इसमें सिर्फ और सिर्फ मैं अनबॉक्स कर रही हूँ पार्सल, क्योंकि बहुत ज़्यादा पार्सल हो गए थे, अब जाके तो ये खाली हुई है। एंड नेक्स्ट जो है इसमें 432 रुपीज़ की ये साड़ी है। एंड इसका मटेरियल जो जॉर्जेट था, नेक्स्ट पार्ट में इसका भी मैं ट्रायो वगैरह शूट करूँगी, प्लस बाकी का जो अनबॉक्सिंग है वो भी हमारे नेक्स्ट पार्ट में होगी। वीडियो ख़त्म हो गई है यार।